शेर की रोमांस स्टोरी महान थी। एक बार शेर जंगल में घूम रहा था जब उसे एक सुंदर शेरनी से मिला। शेर ने शेरनी को देखा और उसे बेहद प्यार करने लगा। शेरनी भी उसे पसंद करने लगी थी। शेर और शेरनी एक दूसरे के साथ ज़्यादा समय बिताने लगे और उनकी ये दोस्ती प्यार में बदल गई। उन्होंने एक दूसरे के साथ रोमांस किया और दोनों ने एक दूसरे को खुश रखने के लिए बहुत समय बिताया। शेरनी थोड़ी शर्मीली थी, लेकिन शेर के साथ वह बहुत सारी मोहब्बत करती थी। शेरनी को शेर का साथ बहुत अच्छा लगता था और उसे हमेशा याद रखने की कोशिश करती थी। जंगल में दोनों शेरों की ये रोमांस स्टोरी अनूठी थी। उन्होंने एक दूसरे के साथ अपनी जिंदगी बिताई और इसी जंगल में एक दूसरे के साथ रहने का फैसला किया।